वेलकम बैक टू आवर न्यू वीडियो गाइस। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सुप्रीम सोलर वाटर हीटर की। हमारे ये जो साइड है ये सनशाइन हॉस्पिटल है, ये चाईबासा में लोकेटेड है। हमने यहाँ पे पावर प्लांट का भी वर्क किया है। आप मेरे बैकग्राउंड में देख सकते होंगे कि सोलर पैनल यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा मात्रा में लगे हैं। और अगर इसका वीडियो आपको देखना है तो हमारे चैनल पे आप जाकर के देख सकते हैं। बट आज जो हम बात करेंगे वो सोलर वाटर हीटर की बात करेंगे। हमने यहाँ पे सोलर वाटर हीटर का भी वर्क किया है। हमने यहाँ पे सुप्रीम कंपनी का 500 लीटर का अपना वाटर हीटर लगाया है। और हमारे सोलर वाटर हीटर की टैंक कैपेसिटी की बात करें तो ये 500 LPD की है, यानी ये आपको 500 लीटर पानी पर डे गर्म करके देगी। इसमें आपको किसी भी तरीके का मेंटेनेंस नहीं लगता है। ये सिरामिक कोटिंग का ट्यूब रहता है इस पर, जो कि पानी को गर्म करता है और ये रिवर्स आपके टैंक में भेजता है। और इसी गर्म पानी को आप अपने घर के किचन में यूज़ कर सकते हैं, आप इसको अपने बाथरूम में यूज़ कर सकते हैं, आप इससे नहा सकते हैं। व्हाटएवर आप इससे जो करना है आप काम उससे कर सकते हैं। इस वाटर की डिटेल में अगर बात करें तो ये सिरामिक कोटिंग, इसमें ट्यूब्स रहते हैं जिसमें कि पानी जाती है और सन की रेज से ये गर्म होता है और ये आपके टैंक को वापस भेजता है। और ये जो सुप्रीम का टैंक है, इस टैंक में 3 दिन तक आप पानी को गर्म रख सकते हो। यानी कि आज अगर यहाँ पे जैसे कि कड़ी धूप है, अगर यहाँ पे कल कड़ी धूप नहीं भी हुई तो इन जो क्लाइंट है हमारे उनको गर्म पानी मिल सकता है। और ये इसमें जैसे कि कई लोगों का क्वेश्चन ये रहेगा कि बरसात के टाइम में जब सन का रोशनी हमारे पास नहीं आएगी उस टाइम हम इस पर क्या करेंगे। इसके लिए आपको ऑप्शन में एक हीटर कॉइल इसमें आप ऐड ऑन कर सकते हैं, जिसको आप बारिश के वक्त या ठंडी के वक्त जब सुबह सूर्य की रोशनी हमारे तक नहीं पहुंच पाती है उस टाइम आप इसको इलेक्ट्रिसिटी से भी चला सकते हैं।